ठीक है, इनको क्या कर लेना, जीरो कर लेना। अब इसके बाद एक टूल है, ठीक है, एक बिट आती है जो 50 या 100 रुपए की मार्केट में मिलती है, ये इसको देख लो अच्छे से, ठीक है। ये कनेक्टर के लिए ही बनाया गया है स्पेशल, ठीक है। वैसे कनेक्टर लगाने के तरीके बहुत सारे हैं, लोग पतले वाला आयरन से भी बॉल बना लेते हैं, कैपेसिटर का भी यूज़ करके, कॉयल का यूज़ करके बना लेते हैं, ठीक है। तो वो थोड़ा सा आपके लिए अलग रहेगा, ये एक प्रोफेशनल हो जाता है थोड़ा सा, ठीक है। तो करना क्या है, आपको फ्लैक्स लेना है और 183, कितना, 183 डिग्री का पीपीडी लेना है, ठीक है। और एसएमडी की हीटिंग 300 समथिंग रख लेना। अब ऐसे ऐसे करके इसके बॉल बन गए ना, देखो, है ना अच्छा टूल, ठीक। अब आप नया कनेक्टर, कौन सा, नया, तो जब नए कनेक्टर हम लेते हैं ना मार्केट से, वो थोड़ा सा नाजुक होता है, ठीक है। मदरबोर्ड के हिसाब से, मदरबोर्ड का कनेक्टर ओरिजिनल होता है, थोड़ा प्लास्टिक स्ट्रॉन्ग होता है, मार्केट वाला थोड़ा लूज होता है। तो आप उसको अगर लगाओ तो ज़्यादा से ज़्यादा 270 या 300 की हीटिंग में लगा सकते हो, क्योंकि वो जलेगा नहीं। अब लगाने का है, वो एक कनेक्टर लेना है, फ्लैक्स तो देखो इसका तो यूज करना है, ये कोई भी कंपोनेंट, आईसी, जम्फायर, कुछ भी करो, ये फ्लैक्स लगाना पड़ता है, ठीक है, मेल्टिंग के लिए। अब कनेक्टर लेना है और ऐसे रख लेना है सेंटर में। कनेक्टर में हमेशा बीच में और थोड़ा साइड में हल्का फाइनल टच करो, देखो लग गया। कनेक्टर की ये पिन अच्छे से शोल्ड होना चाहिए। कौन सी पिन है, ये वाली। अब ब्रश का यूज, निकाल के रखो, और इस तरह से थिनर से इसको अच्छे से, सही है। तो इस तरह से आप कनेक्टर लगा सकते हो, कोई सा भी कनेक्टर हो, ठीक है। सबसे बड़ा कनेक्टर माना जाता है सैमसंग का, किसका माना जाता है, सैमसंग का कनेक्टर मैं दिखाता हूँ, सबसे बड़ा कनेक्टर सैमसंग का होता है, ये काफी सारे मॉडलों में लगा होगा। ठीक है, अब देखो सैमसंग का ये जो कनेक्टर है सबसे बड़ा माना जाता है, ठीक है। सैमसंग की फोन में बड़े कनेक्टर, अब एक ही कनेक्टर में डिस्प्ले होल्डर का कनेक्शन इसी में, मतलब डिस्प्ले, लाइट, ग्राफिक्स, टच, चार्जिंग, माइक, स्पीकर, सब इसी कनेक्टर में, ठीक, मतलब एक ही कनेक्टर इसमें है टोटल, ठीक।
तो ये कनेक्टर में पिनें ज़्यादा होती हैं, तो ये ज़्यादातर कनेक्टर लगाते समय कुछ पिन लोग छोड़ देते हैं, कनेक्ट होती हैं कि नहीं होती। तो इसको ये अगर ये कनेक्टर हमने लगा लिया तो सोचो हर मदरबोर्ड के कोई भी कनेक्टर लगा सकते हो, क्योंकि ये बड़ा कनेक्टर होता है। तो पहले तो वही करना है, सबसे पहले इसको क्या करना है, निकालना है।